Jyoti, please pick up the phone. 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 तो गाइस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा, कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा लगा या फिर कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा नहीं लगा। अगर आपको रिंगटोन पसंद आई है या फिर आप भी ऐसा कौन सा रिंगटोन बनवाना चाहते हो तो आप हम पे कमेंट कर सकते हैं। हम आपके लिए रिंगटोन बना के चैनल पर अपलोड कर देंगे। आप वहाँ से इसे इजीली डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन आता है इसको ऑल पर सेलेक्ट कर लेना, देखो उसका कुछ फ़ायदा रहता है। फिर भी वीडियो डालते हैं तब आप तक वीडियो पहुँच जाता है। यानी कि अगर मैं सरल भाषा में बताऊँ तो आपको पता चल जाता है कि हाँ भाई वीडियो आ चुका है।